सो ये जो आप हार्ड डिस्क देख रहे हो, इसको तो यहाँ से इस जगह से हमने रिमूव कर दिया, ठीक है। अब ये जो इसके अंदर में हार्ड डिस्क फंसी हुई है, इसको बाहर निकालने के लिए 4 स्क्रू और निकालने पड़ेंगे। देखो 2 इस साइड से और 2 इस साइड से। तो अब फटाफट इसको भी मैं खोल लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आगे की वीडियो आपको दिखाता हूँ। अब आप देखो गाइस, जैसे ही मैंने साइड के ये 4 स्क्रू को खोला है, ये देखो, तो ये अब जो है मूव हो रहा है आगे पीछे। देखो अगर आप इसको देखोगे यहाँ से, ये अब ये आसानी से इस ट्रे के अंदर से बोल सकते हो कि ये बाहर आ जाएगा, ठीक है। और ये कनेक्टर भी निकालना पड़ेगा। और मैं जो आपको एक स्क्रू बता रहा था, ये छोटा सा इक्विपमेंट, ये बहुत काम की चीज़ है। मैक्सिमम इसमें के जितने भी स्क्रू हैं इस पूरे लैपटॉप के अंदर के, मैंने इसी से खोला है। उसके अलावा मैंने साइड से भी ये रखा है, ये बड़ा वाला मेरे पास ऑलरेडी पहले से था। ये टेस्टर भी मैंने रखा है, ये चाकू भी रखा है। जो काम की चीज़ें हैं वो सब आप सामने देख सकते हो रखे हुए हैं मेरे पास। तब इसको पहले निकालते हैं और इसकी जगह पे अब SSD को फिक्स करते हैं, ठीक है।